यदि आप लोग अपनी वीडियोस के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो तो आज मैं इस वीडियो में टोटली 3 वेबसाइट्स बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला वेबसाइट है, ये साइट ओपन करना है और साउंड इफेक्ट्स आपको दिख जाएंगे। अभी मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए पूरा जो साउंड इफेक्ट है यहाँ पे प्ले होता है और आप इसे डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक करना है, जैसे इसको आप डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद में डायरेक्ट डाउनलोड MP3 का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, तो डायरेक्टली आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर प्ले करके देख सकते हैं। तो इस तरीके के आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर जितने भी अच्छे आप साउंड इफेक्ट देखेंगे तो काफी अच्छे साउंड इफेक्ट आपको देखने मिल जाते हैं। जैसे कि ये वाला आपने देखा होगा सेट वायलन वगैरह, किस तरीके से आप यहाँ पे इसको जो है आप काफी जगह ढूंढेंगे, परेशान होंगे, लेकिन आपको यहाँ पे जितने भी फनी मीम्स वाले जितने भी साउंड इफेक्ट्स आप शॉर्ट्स वगैरह में देखते हो या फिर फुल वीडियोस वगैरह में बीच में जो मीम्स आते हैं वो सभी देखते हैं, तो वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे डाउनलोड मिल जाएंगे। दूसरे वेबसाइट की तरफ चलते हैं तो दूसरी जो वेबसाइट है यहाँ पे रैंक मीम्स, इन तो यहाँ पे सारे फनी मीम्स आपको देखने मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे पूरी बहुत सारी मीम्स जो है आपको यहाँ डाउनलोड करने के लिए मिल जाएंगे। डायरेक्टली डाउनलोड नाउ पर आप क्लिक करेंगे तो ये मीम्स जो है डाउनलोड हो जाएगी। अब इसमें बहुत सारी मीम्स हैं, अब आपको जो भी चाहिए वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये देखिए, तो इस तरीके से बहुत सारे, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो बहुत सारे फनी मीम्स जो है आपको यहाँ पे देखने मिल जाते हैं। तो सिंपल आपको करना क्या है कि यहाँ पे डाउनलोड नाउ बटन पे क्लिक कर देना। एंड फ्रेंड तीसरी जो वेबसाइट है तो यहाँ पे Gets.com ये जो वेबसाइट है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इस टाइप से यहाँ पे आपको सर्च बटन देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे कोई भी डायलॉग वगैरह आपको चाहिए, लाइक जैसे इसमें कुछ भी डायलॉग वगैरह आप यहाँ पे लिखते हैं तो उसमें कौन सी मूवी में यूज किया गया है, तो वो सारी चीजें जो आपको डायरेक्टली यहाँ पे देखने मिल जाएंगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, बहुत सारी चीजें यहाँ पे देखने मिल जाती हैं आपको। तो आप जितने भी वीडियो क्लिप्स वगैरह यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस डायलॉग से रिलेटेड, तो सिंपल आपको यहाँ पे सर्च कर देना है और सिंपल सर्च रिजल्ट जो है आपको नीचे यहाँ पे देखने मिल जाएगा। तो बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपल यहाँ पे राहुल गांधी खत्म आप लिखोगे ना तो उस टाइप का जो मीम्स है वो सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने मिल जाएंगी। तो इन तीनों वेबसाइट से आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही ज्यादा आपकी जो वीडियो है साउंड इफेक्ट्स वगैरह यूज करने से, मीम्स वगैरह यूज करने से आपकी वीडियो बहुत ज्यादा फनी बन जाएगी और इंटरेस्टिंग लगने लग जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और वीडियो को लाइक करो।